कूहू और चिड़ियाघर की सैर। रविवार की सुबह थी। सूरज हल्का हल्का चमक रहा था और मौसम सुहावना था। कूहू, एक 7 साल की जिज्ञासु और प्यारी बच्ची, बहुत उत्साहित थी। मम्मी ने कहा, आज हम चिड़ियाघर जाने वाले हैं। कूहू ने खुशी से उछलकर कहा, सच में? मैं शेर और हाथी को देखना चाहती हूं। मम्मी पापा के साथ कूहू चिड़ियाघर पहुंची तो सबसे पहले उसने पक्षी देखे, तोते, मैना और नाचता मोर। कूहू ने कहा, मम्मी ये कितने सुंदर हैं, इन्हें उड़ने को क्यों नहीं मिलता? मम्मी ने समझाया, बेटा ये चिड़ियाघर में सुरक्षित हैं, लेकिन हम सबको ये सीखना चाहिए कि जानवरों का असली घर जंगल होता है। हमें उनका घर नहीं छीनना चाहिए। फिर वे शेर के पिंजरे के पास पहुंचे। शेर धीरे धीरे टहल रहा था। कूहू ने कहा, यह तो बहुत थकाथका सा लग रहा है पापा बोले, क्योंकि ये खुली जगहों का राजा है, लेकिन यहां पिंजरे में बंद है। थोड़ी देर में कूहू ने एक डस्टबिन के पास गिरा हुआ चिप्स का पैकेट देखा। वह दौड़कर गई और उसे उठाकर डस्टबिन में डाला। एक आंटी ने देखकर कहा, शाबाश बेटा, तुम्हारे जैसे बच्चे ही इस धरती को सुंदर बनाएंगे। अंत में चिड़ियाघर के एक कोने में बच्चों के लिए एक बोर्ड लगा था, जानवर हमारे दोस्त हैं, उन्हें प्यार और सम्मान दें। कूहू ने पढ़ा और मुस्कुराते हुए कहा, अब मैं अपने दोस्तों को भी बताऊंगी कि हमें जानवरों की देखभाल करनी चाहिए और गंदगी नहीं फैलानी चाहिए। वापसी में कूहू चुप नहीं बैठी। वह रास्ते भर अपने अनुभव मम्मी पापा से बांटती रही और वादा किया, मैं अब से प्रकृति और जानवरों का दोस्त बनूंगी। शिक्षा। यह कहानी हमें सिखाती है कि जानवर भी हमारे जैसे जीव हैं, जिन्हें प्यार, आजादी और साफ सुथरा वातावरण चाहिए। बच्चों को शुरू से ही प्रकृति, स्वच्छता और करुणा का पाठ पढ़ाना जरूरी है। ऐसी वीडियोस को देखने के लिए लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।